हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको लटपटा चिकन बनाने की रेसिपी बताऊंगी। इसके लिए हमें चाहिए एक आड़ी में हमने लिया है लहसुन का। लहसुन को इसको बारीक बारीक हमने कूट लिया है। और 5 से 10 ग्राम हमारा अदरक है, इसको भी हमने मसलदानी में कूट लिया है। और प्याज है हमारा 3 से 4, इसको हमने महीन महीन काट लिया है। मिर्चा भी देखिए 3 से 4 हरी मिर्च, इसको भी हमने महीन महीन काट के कूट लिया है। टमाटर एक है बारीक कटा हुआ। और आधा किलो हमारा चिकन है, इसको हमने धो के रख लिया है। और फ्रेंड्स, ये चिकन की रेसिपी जो है ये हमारी बहुत जल्दी बनेगी, क्योंकि आजकल की इतनी भाग दौड़ की दुनिया में हमें जल्दी से जल्दी काम करना है, इसलिए हम ये लटपटा चिकन आपके लिए लाए हैं। अच्छा, सबसे पहले हम गैस ऑन करेंगे। अब एक कढ़ाई में 3 से 4 बड़े चम्मच हम ऑयल डालेंगे, सरसों का तेल। अब तेल गर्म हो चुका है, सबसे पहले हम इसमें प्याज डालेंगे। प्याज को हल्का सुनहरा लाल होने तक भूनेंगे। प्याज हमारा भुन गया है, अब हम इसमें लहसुन डालेंगे। मिक्स करेंगे। अब हरी मिर्च डालेंगे। हिलाएंगे। और अब इसमें हम अदरक डालेंगे। आपस में सारी सब्जियों को मिक्स करके हिलाएंगे। ये देखिए, इस तरह से मसाला हमारा तैयार होगा। पाँच मिनट तक हमने इसको भूना है, अब हम इसमें चिकन डालेंगे। आपस में सब मिक्स करके अच्छे से चलाएंगे। ये ढक देंगे और धीमी आंच पे पकाएंगे। इसको हम बीच बीच में चलाते रहेंगे। और अब हम इसमें नमक डाल देंगे, नमक स्वाद अनुसार।
नमक डाल के हिलाने के बाद हम फिर से ढक्कन ढक के इसको पकाएंगे। दोस्तों अब एक मसाला बनाएंगे जिसमें हम एक कटोरी लेंगे, उसमें हम 1.5 चम्मच हल्दी डालेंगे, आधा चम्मच लाल मिर्च। अगर आप तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप लाल मिर्च और भी ऐड कर सकते हैं। धनिया पाउडर 2 चम्मच। गरम मसाला 1 चम्मच। मीट मसाला 2 चम्मच। दोस्तों ये वो मसाला है जो अभी हम चिकन में डालेंगे। मसाले को ऐसे डालने से मसाला चिकन में अच्छे से मिक्स नहीं होता है, इसलिए हम इसको एक कटोरे में थोड़ा सा पानी के संग घोल के और तब चिकन में डालेंगे। इसको अच्छे से ये देखिए घोल लेना है, जिससे कि मसाला अच्छी तरह से घुल के आपस में मिक्स हो जाए। हल्दी, मिर्चा, धनिया, मीट मसाला, गरम मसाला। ढक्कन हटा के फिर से सारी सामग्री को हम हिलाएंगे और वापस से ढक्कन ढक के पकाएंगे। अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। मिक्स करेंगे। दोस्तों इसको हम तब तक ढक के पकाएंगे जब तक हमारा चिकन पक ना जाए। आप बीच बीच में हिलाकर और करछुल की सहायता से चिकन को दबा कर देखते रहिएगा जब तक चिकन पक ना जाए। हमारा गल चुका है। अब हम इसमें मसाला डालेंगे, जो हमने घोल के रखा था मसाला, उसको हम इसमें डाल देंगे। मसाला डालने के बाद हिलाएंगे। और फिर से ढक्कन ढक के पकाएंगे। 5 मिनट तक इसको हम पकाएंगे, मगर बीच बीच में आप इसको चलाते रहिएगा। दोस्तों अब हमारा चिकन पूरी तरीके से गल गया है। अब हम इसमें 1 छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, पिसा जीरा। ये कच्चा पिसा जीरा है। जीरे को हमने सिर्फ मिक्सी में पीस लिया है। कच्चा जीरा 1 चम्मच डालेंगे। डालने के बाद इसको हम हिलाएंगे। दोस्तों 1 मिनट तक पकाने के बाद हम गैस बंद कर देंगे। दोस्तों हमारा लटपटा चिकन तैयार है। इसको आप गरम गरम चपाती के साथ सर्व कीजिए।